बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा इमरान भाई, ये बताएं 2025 में इस टाइम ग्रे स्ट्रक्चर की क्या कॉस्ट आ रही है 5 मरला घर की? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मैं पहले पूछना चाहता हूँ कि ये अगर ग्रे स्ट्रक्चर हम बनाएं या किसी और ने बनाना हो अपनी मर्जी से। आपसे अगर बनवाना हो, आप अपना रेट दें। अच्छा, हमने अगर बनाना हो तो इसमें तकरीबन इसका जो डबल लेंटर के साथ और सारा इसका ममटी वगैरह डालकर और सारा इनके कवर्ड एरिया जो हमारा तकरीबन सिर्फ 2900 या 3000 के राउंड पर इसका ना कवर्ड एरिया बन जाता है ना। तो उस हम्म। हिसाब से रेट अगर हम देते हैं 2200 रुपये स्क्वायर स्क्वायर फीट। फुट के हिसाब से हम इसका रेट कंसिडर करते हैं ना। वो तकरीबन हमारी जो कॉस्ट है ना वो तकरीबन 60 से 65 के राउंड पे इसकी कॉस्ट बन जाती है ना। तो 60 से 65 की कॉस्ट के अंदर जो हम इनके मटेरियल, अगर हम थोड़ा सा मटेरियल की तरफ जाते हैं जी तो जी। इसके अंदर हम अव्वल ईंट इस्तेमाल कर रहे होते हैं और मैपल लीफ का सीमेंट इस्तेमाल कर रहे होते हैं। सरिया जो है वो 60 ग्रेड का पूरा उसका सरिया इस्तेमाल कर रहे होते हैं। हम्म। इन चीज़ों के साथ साथ हमारा जो इलेक्ट्रिक जो है वो हम जिनके पाइप जो है वो सारा वो यूपीवीसी के अंदर पाइप के अंदर चले जाते हैं। उसके अंदर पॉपुलर है या मास्टर है या और कोई ऐसी इनके बड़े कोई ब्रांड है वो हम्म। इस्तेमाल कर रहे होते हैं। इस तरह हम फिर वायर के अंदर जब जाते हैं, इलेक्ट्रिक के अंदर जब जाते हैं, उसके अंदर जीएम केबल है या पाकिस्तान केबल है या फिर अगर नीचे चले इंग्लिश है, ये सारे इनके मटेरियल के अंदर इस्तेमाल कर रहे होते हैं। मतलब 272 स्क्वायर फीट के हिसाब से जो मतलब फैसलाबाद में चल रहा है वो 2903 स्क्वायर फीट बन जाता है। ये राउंड अबाउट बन जाता है और बिल्कुल। उसकी कॉस्ट आप बता रहे हैं 60 से 60 से 65, 65 के 60 से राउंड पर 65, इसकी कॉस्ट 65 लाख होगी रुपए होगी सर। इसकी जी कॉस्ट। जी जी। ठीक है, थैंक यू।